This is the first born at 6:41. Tina has given birth to a young Tina. I think Tina. Hmm? And at 6:41, and today is 8th of August 2023. His brother is missing. Has been missing from 10 days. So I think God has given us with some blessing. So here is Tina's daughter. And this is the second born at 6:51. God bless him. This is the third born at 7:02 p.m. ये बचपन से ही आवाज़ें निकाल रहे हैं। अभी देखिए तीसरा नंबर का है ये, और दोनों साइलेंट ही बिल्कुल हुए हैं, बट ये जो थर्ड वाला है ये माशाल्लाह जब से हुआ है तभी से आवाज़ निकाल रहा है। तो गाइज़, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं वीडियो क्यों नहीं बना रहा था, एक दिन 2 दिन क्यों नहीं बनाई मैंने वीडियो। तो मुझे कुछ काम था, जिस काम की वजह से मुझे बहुत पूरा दिन बिज़ी जा रहा था। रात को फिर थकान की वजह से नींद आ जा रही थी, तो इसलिए मैं नहीं बना पा रहा था। और फिर टीना की बहुत तबीयत ख़राब थी, तो उसमें हम लगे हुए थे। और फाइनली आज टीना हैज़ गिवन बर्थ, ऑल थैंक्स टू ऑलमाइटी। अभी तो 3 हैं, लेट्स सी गॉड ने इसके लिए और भी लिखे हैं, और भी बच्चे हैं तो देखते हैं। बहुत ही टफ़ टाइम होता है किसी मदर के लिए ये।